अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब दोस्तों? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। आज आपने देख लिया होगा कि हम आपके लिए एक और बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की एक केसिंग जो है वो एंटेक ब्रांड की जानिब से, इसका मॉडल है DF600 डार्क सीरीज़, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसकी इंशाल्लाह आज अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू लेके आए हैं। तो चलिए इसके कुछ हाइलाइटेड फ़ीचर्स जो है वो आपको पहले ही बता दें। तो ये है जी एंटेक DF600 एज यू कैन सी, और डार्क फ्लीट मॉडल है ये। तो इसमें एयर फ्लो जो है वो ख़ास तौर पे इसको हाईलाइट किया गया है कि इट सपोर्ट्स अप टू 9 120 mm फैंस। मीन 9 120 mm फ़ैन आप इसमें इंस्टॉल कर सकते हैं। 3 जो है वो इसमें प्री इंस्टॉल्ड हैं 120 mm, जो ARGB फैंस हैं, और सिंपल RGB नहीं है बल्कि एड्रेसेबल है ARGB फैंस हैं। इसके साइड पे 4 mm टेम्पर्ड ग्लास साइड पैनल मौजूद है, और वर्टिकल GPU माउंट के लिए VGA होल्डर मौजूद है। तो ये है जी इसकी मेन जो हाईलाइटेड फ़ीचर है, लेकिन बाकी फ़ीचर्स पे डिटेल में नज़र डालते हैं कि वो क्या है। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये फॉर्म फैक्टर तो इसका मिड टावर है, लेकिन ये केसिंग साइज़ के लिहाज से काफ़ी बड़ी फील हो रही है, और इसमें स्टील प्लस प्लास्टिक जो है वो इसकी कंस्ट्रक्शन में यूज़ किया गया है। और इसके साइड पे 4 mm टेम्पर्ड ग्लास पैनल मौजूद है, और इसमें जो एसेसरीज़ प्रोवाइड की गई हैं वो यहाँ पे गिवन है। उसके साथ साथ कंपैटिबिलिटी एंड क्लियरेंसेस मीन के किन मदरबोर्ड्स को ये सपोर्ट करता है वो भी गिवन है। तो चलिए इसकी जो प्रोवाइडेड एसेसरीज़ हैं उन पर नज़र डालते हैं। इसमें DF600 पावर LED कंट्रोल बटन, 2 जो है वो USB 3 कंट्रोल्स हैं, HD ऑडियो मौजूद है, और उसके साथ रीसेट बटन है। USB 3 के 2 जो हैं वो अलग से और कंट्रोल्स हैं, और ये हैं जी टोटल इसका जर्नल डिटेल। साथ ही कंपेटेबिलिटी एंड क्लियरेंसेस में मदरबोर्ड सपोर्ट है, जो कि मिनी ITX लेके फुल ATX तक है, और इन बिटवीन जितने भी साइजेस आते हैं ये सारे इसके साथ कंपेटिबल हैं। क्योंकि मिड टावर केसिंग है, और मिड टावर में भी ये काफ़ी बड़े साइज़ की केसिंग है, क्योंकि आप देख सकते हैं इसमें रेडिएटर जो है वो यहाँ पे मैक्सिमम रेडिएटर सपोर्ट जो है वो फ्रंट पे वो अप टू 360 mm का आप रेडिएटर जो है वो इसमें इंस्टॉल कर सकते हैं, टॉप पे भी कर सकते हैं। और बैक साइड पे जो है वो रेडिएटर आप 120 mm का फ़ैन यानी 120L जो है वो रेडिएटर एक बैक साइड पे भी इंस्टॉल कर सकते हैं। काफ़ी कैपेसियस केसिंग है ये, और इसमें PCI स्लॉट्स जो हैं वो 7 हैं, और हार्ड ड्राइव इंस्टॉल करने के लिए इसमें 2 स्लॉट्स हैं, और SSD के लिए भी 2 स्लॉट्स हैं। तो चलते हैं इसकी कूलिंग पे। तो फ्रंट पे जैसा कि यहाँ पे 3 ARGB फैंस जो हैं वो लग ऑलरेडी प्री इंस्टॉल्ड है, और टॉप पे 3 जो है वो ARGB फ़ैन या RGB वटेवर वो आप लगा सकते हैं। पावर सप्लाई श्राउड जो है वो 2x120 mm उसका साइज़ गिवन है। रियर जो है वो 120 mm आप फ़ैन लगा सकते हैं, यानी 120 mm फ़ैन जो है वो पावर सप्लाई श्राउड को कूल करने के लिए आप इसमें लगा सकते हैं। डस्ट फिल्टर इसमें फ्रंट पे, टॉप पे और बॉटम में मौजूद है, और इसमें वर्टिकल GPU माउंट के लिए VGA होल्डर जो है वो भी मौजूद है। तो ये हैं जी इसके डिटेल स्पेक्स। बहुत ही अच्छी केसिंग है बड़े एंटेक ब्रांड की जानिब से। तो अब हम इसको इंशाल्लाह अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं कि हाउ इट लुक्स लाइक। तो ये है जी इसकी ओवरऑल लुक। तो ये लुक है जी ओवरऑल इसकी, जो कि बॉक्स पे डिस्प्लेड है, DF600 डार्क फ्लीट। तो अभी इसको अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं कि अंदर से ये जिन कैसे बरामद होता है। तो जी इसको खोलते हैं। तो ये है जी इसकी लुक और इनिशियल इम्प्रेशन। अब इसको ज़रा बाहर निकालते हैं, ज़ाहिर है, फिर देखते हैं क्या है इसमें। तो ये है जी एंटेक DF600। माशाल्लाह काफ़ी बड़े साइज़ की केसिंग है, और मिड टावर में मैं ये कहूँगा कि ये मिड टावर के अंदर मैक्सिमम साइज़ की केसिंग है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये टेम्पर्ड ग्लास पैनल है, और ये एंड टू एंड है, मीन इस एंड से लेके ये यहाँ तक है। तो एंड टू एंड ग्लास है इसमें। तो फ्रंट लुक आपको दिखाते हैं। तो ये है जी इसकी फ्रंट लुक, जैसा कि आप सामने देख रहे होंगे। 3 जो है वो इसके अंदर ARGB फैंस प्री इंस्टॉल्ड हैं, और एंटेक की ब्रांडिंग यहाँ पे की गई है, और उसके साथ ये इसकी फ्रंट लुक है, और ये इस पर प्रोटेक्शन के लिए लेमिनेशन जो है वो मौजूद है। तो चलिए इसकी दूसरी साइड्स आपको दिखाते हैं।
तो ये है जी इसकी सॉलिड मेटल शीट साइड। काफ़ी बड़ी केसिंग है और काफ़ी ज़्यादा अच्छी इसकी जो फिनिश है वो फील हो रही है इस पे, मतलब बहुत ज़्यादा बिल्ड क्वालिटी इसके अंदर फील हो रही है कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी की है। और मोर ओवर इसके जो वेट है वो भी काफ़ी अच्छा है, मींस के इसके बिल्ड मटेरियल में जो शीट इस्तेमाल हुई है वो ज़ाहिर है काफ़ी मोटी है, वज़नी है, तो इस वजह से ये केसिंग अपना वेट जो है वो फील करवा रही है। तो ये है जी इसकी साइड पैनल और काफ़ी बड़ा सारा एयर फिल्टर यहाँ पे मौजूद है, यहाँ से यहाँ तक आप देख सकते हैं। और इसमें 360 जो है वो लिक्विड कूलर आप टॉप पे भी इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ पोर्ट्स आपको दिखा देते हैं। तो ये पोर्ट्स आप देख सकते हैं कि दो जो है वो इसमें USB 3 पोर्ट्स हैं और उसके साथ ऑडियो कनेक्टर्स हैं। LED, चूँकि ARGB फैंस हैं तो LED जो है वो इसके अंदर ये कलर चेंज करने के लिए ये फंक्शन मौजूद है और उसके साथ ये पावर बटन जो है ये मौजूद है। तो चलिए अब देखते हैं इसकी दूसरी साइड्स को। और ये मिरर इफ़ेक्ट आपको शायद ये फील हो रहा होगा कि इट्स बिहेविंग लाइक ए मिरर। बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही अच्छी बिल्ड क्वालिटी की केसिंग है। बैक साइड से इसको आपको दिखाते हैं और फिर उसके बाद हम इसको खोल के देखते हैं इसके अंदर से क्या कन्फिग्रेशन है। तो ये है जी इसकी बैक साइड लुक। यहाँ पे आप एग्जॉस्ट RGB इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पे ये IO पोर्ट्स के लिए, इसके साथ ये स्लॉट्स ज़ाहिर मदरबोर्ड की कनेक्टिविटी देने के लिए। और आप इसमें ग्राफिक्स कार्ड, जो इससे सबसे अच्छी बात है, एक तो इसमें वर्टिकल GPU माउंट सपोर्ट के लिए जो एसेसरीज़ हैं वो इसके साथ प्रोवाइडेड है। और ये जो स्लॉट आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये वर्टिकल GPU माउंट के लिए है, मींस के इसके साथ आप GPU को वर्टिकल पोजीशन में लगा सकते हैं। और ये जो है वो पावर सप्लाई स्पेस है जो कि फुल ATX है। और अच्छी बात यह है कि यहाँ पे एक डस्ट फिल्टर भी मौजूद है जो कि मेरा नहीं ख्याल कि आपको नज़र आ रहा होगा। ज़रा लाइट ज़रा तेज़ करते हैं फिर आपको दिखाते हैं। तो ये जी एक दफ़ा फिर देख लें इसको। जैसा कि ये है ये पावर सप्लाई की स्पेस ATX और सप्लाई को सपोर्ट देने के लिए ये एक बहुत अच्छी टेक्निक इस्तेमाल की गई है कि सप्लाई को थोड़ा सा ये सपोर्ट्स जो हैं वो ऊपर रखती हैं, जिसकी वजह से नीचे से जो क्रॉस वेंटिलेशन है वो बहुत अच्छी हो जाती है। और इसके साथ ही आप डस्ट फिल्टर भी देख रहे हैं और इसके साथ जो वेंटिलेशन है इसकी वो बहुत अच्छी है। तो ये है जी इसकी बैक साइड पैनल की लुक। तो चलिए अब इसको ज़रा खोल के देखते हैं कि अंदर से क्या हालात हैं। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये ग्लास जो है वो हमने साइड से उतार ली है और इस ग्लास की ये साइडों पे ये मेटालिक स्ट्रिप जो है वो मौजूद है, जिसको एक काइंड ऑफ एक एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन देने के लिए। और वैसे भी ये टेम्पर्ड ग्लास है तो इट मीन्स कि ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। लेकिन ये जो मेटालिक ये साथ इसके मेटल की जो शीट है, एक काइंड ऑफ मेटल फ्रेम है, ये इसको बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा जो है वो सपोर्ट देता है। तो ये है जी इसके अंदर वाली लुक। जैसे कि आप देख रहे हैं कि इसके अंदर भी आपको एक मैग्नेटिक डस्ट फिल्टर दिया गया है और इन फैंस से बैक साइड पे, यानी इस मैग्नेटिक डस्ट फिल्टर के ऊपर आप 360L जो है वो कूलर, लिक्विड कूलर भी इंस्टॉल कर सकते हैं। तो एक आप ऊपर की तरफ 360L कूलर इंस्टॉल कर सकते हैं जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, और इसके साथ आप यहाँ भी 360L कूलर जो है वो इंस्टॉल कर सकते हैं। और बहुत अच्छी जो चीज़ मुझे लगी है वो ये है कि केबल मैनेजमेंट के लिए ये टाइज एंटिक ब्रांडिंग की जो है वो पहले से इसके साथ मौजूद है। ये यहाँ पे भी आप 2 RGB या ARGB फैंस लगा सकते हैं पावर सप्लाई को कूल करने के लिए, अगर आपको बहुत हाई कैपेसिटी की पावर सप्लाई यूज़ कर रहे हैं तो ये भी एक बहुत ही ज़बरदस्त फीचर जो है वो है। और केबल मैनेजमेंट के लिए ये 3 होल्स जो हैं वो आप देख रहे होंगे, ये केबल मैनेजमेंट के लिए हैं। स्टैंड ऑफ्स जो हैं वो इसके अंदर आई थिंक सो के फुल ATX मदरबोर्ड के साइज़ के मुताबिक प्री इंस्टॉल्ड हैं इसमें। तो ये है जी इसकी अंदर की लुक। इसको खोलते हैं, दूसरी साइड से सॉलिड शीट होती है जिस तरफ, उस तरफ से खोल के आपको दिखाते हैं कि वहाँ के क्या हालात हैं। बहुत ही एक्सीलेंट और कमाल केसिंग है ये 2 जो आप देख रहे हैं ये SSDs इंस्टॉल करने के लिए ब्रैकेट्स हैं 2 जगह। ये जो है वो इसका ARGB कंट्रोलर हब आप देख सकते हैं जिसमें जो है वो 3 पिन और 2 तरह के 3 पिन जो है वो आप इसमें कनेक्टर इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ से इसकी पूरी सिस्टम जो है वो उसको कंट्रोल किया जाता है इसी हब के साथ। नेक्स्ट जो है वो आप देख रहे हैं ये कुछ एसेसरीज़ पड़ी हैं आई थिंक सो। हार्ड ड्राइव ज़बरदस्त,
ये आप देख रहे हैं एंटेक की बॉक्स के अंदर। तो ये हार्ड ड्राइव पे जो है वो इसके अंदर ये चीज़ लॉक हो चुकी है। अब इसको खोल के देखते हैं जी कि इसमें एसेसरीज़ जो हैं वो क्या हैं। चूँकि पहले बताया गया था कि इसमें वर्टिकल जीपीयू माउंट शामिल है, तो वर्टिकल जीपीयू माउंट को देखते हैं जी। तो इस बॉक्स के अंदर से हमें ये एसेसरीज़ जो है वो मिलती हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल वर्टिकल जीपीयू माउंट ब्रैकेट यू कैन सी, उसके साथ कुछ केबल मैनेजमेंट के लिए एंटेक ब्रांडिंग वाली टाइज, इसके साथ कुछ सिंपल टाइज जो हैं ये भी मौजूद है। ये जैसे कि आप देख सकते हैं ये सिंपल टाइज हैं, यानी हर एस्पेक्ट से इस केसिंग के अंदर जो है वो हर चीज़ का, हर एस्पेक्ट का बहुत ज़्यादा ख्याल रखा गया है। ये जो दो एक्स्ट्रा हैं आपके पास कवर्स, और उसके साथ ये जो है वो सिक्रियो सेट है। इसमें हर जो सिक्रियो जिसकी ज़रूरत पड़ सकती है ड्यूरिंग इंस्टॉलेशन, वो सारे सिक्रियोज जो हैं वो इसके अंदर एनक्लोज्ड है। तो बहुत ही ज़बरदस्त ये केसिंग है, बहुत ही अच्छी प्राइस के अंदर आपको हमारी वेबसाइट thegamingstore.pk पे ये अवेल हो सकती है। और यहाँ पे आप इसका ये कंट्रोल सर्किट है इसका टोटल, तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि इस किस्म की अनबॉक्सिंग एंड रिव्यूज़ इंशाल्लाह हम आपके लिए आइंदा लाते रहेंगे। और जाने से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो, थैंक्स फॉर योर टाइम, स्टे ब्लेस्ड, अल्लाह हाफिज़।